हेलो एवरीवन, मेकिंग अ डिफरेंस टुगेदर में आप सभी का स्वागत है। और आज मैं आपके लिए एक इफ़ेक्टिव होममेड रेमेडी लेके आई हूँ खांसी के लिए। तो चलिए बिना टाइम ज़ाया करे स्टार्ट करते हैं। एक आयरन तवा लेंगे और उसे हीट करेंगे। हीट करने के बाद 4 क्लोव्स लेंगे विद बड एंड उसको हम हीटेड तवा पे रखेंगे और उसे हम भूनेंगे। ड्राई रोस्ट होगा, इसके लिए आपको कुछ 1 से 2 मिनट लग जाएगा। इसे कंटिन्यूसली हिलाते रहेंगे ताकि ये चारों तरफ से प्रॉपरली रोस्ट हो जाए। 1 मिनट हो गया है, क्लोव्स और बड स्वेल अप हो गए हैं। चलिए जब तक ये प्रॉपरली रोस्ट होते हैं मैं आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन देती हूँ इसके बारे में। अगर आप अडल्ट हैं तो आप 4 क्लोव्स ट्वाइस अ डे लेंगे। सेकेंड एंड थर्ड डे आप 3 क्लोव्स ट्वाइस अ डे लेंगे। चिल्ड्रन को अगर आप दे रहे हैं तो 2 क्लोव्स ट्वाइस अ डे। सेकेंड एंड थर्ड डे 1 क्लोव ट्वाइस अ डे आप देंगे। साथ साथ एक और बात ध्यान रखनी है कि इसको कंज्यूम करने के 1 घंटे तक आपको ना कुछ खाना है ना पीना है। देखिए किस तरीके से ये क्लोव्स ड्राई रोस्ट हो गए हैं, कलर भी चेंज हो गया है। मैं इसका फाइन पाउडर बना लूंगी। और जब तक मैं पाउडर बना रही हूं तो प्लीज आप लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए मेरे वीडियो कंटेंट को अगर आपको पसंद आया हो। ये देखिए पाउडर बन गया है। अब मैं इसको एक चम्मच में निकाल लूंगी। थोड़ा सा हनी डालेंगे, अराउंड ½ टीस्पून, और इसको अपनी उंगली की मदद से इसको मिक्स करेंगे इस तरीके से। जब ये कंप्लीटली आपस में मिक्स हो जाएंगे तो ये रेडी है कंज्यूम करने के लिए। आपको इसे 3 दिन कंज्यूम करना है। ध्यान रखिए ना कुछ खाना है ना पीना है अगले 1 घंटे तक, और आपको बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।